दोस्तों, आज मैं चार्जिंग पिन लगाने का बहुत आसान और बढ़िया ट्रिक मैं बतला रहा हूँ। इस तरह से चार्जिंग लगा देखिए, चार्ज नहीं हो रहा है और मैं आपको चार्जिंग पिन लगाने का बहुत अच्छा तरीका बतलाने वाला हूँ, तो वीडियो में बने रहिए। देखिए, ये पिन है। सबसे पहले इस पे ये पेस्ट लगा लेंगे। मोबाइल के पीसीबी वाले कनेक्टर पर भी पेस्ट लगा लेंगे हम। तो सबसे पहले ये जो पिन है, पिन पर जो है ये 5 सप्लाई है, इसको नीचे की तरफ से हल्का हल्का सोल्डिंग कर लेते हैं। सोल्डिंग कर लेने से ये होता है, जब हीट मारते हैं और एसएमडी से निकाल करके जब लगाते हैं तो बहुत इसमें का जो सोल्डिंग है और मोबाइल देखिए, इसको हम अब निकाल रहे हैं। तीन सौ हमारा एसएमडी मशीन में 380 पे हीटिंग है, 4 पे प्रेशर है, एयर प्रेशर। ये हमारा ये निकल गया। अब इसको इस पे रख लेते हैं। देखिए, अब ये जो है हल्का सा जो है चिमटी से ऐसे ही प्रेस कर देना है। जब प्रेस करते हैं तो नीचे का जो प्रिंट है और पिन का प्रिंट है, ये बिल्कुल आपस में चिपक जाता है। ठीक है। ये मैं चार्जिंग चेक कर रहा हूँ। ये चार्जिंग हो रहा है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।